खांसी क्या है? खांसी एक सामान्य शारीरिक प्रतिक्रिया है जो तब होती है जब वायुमार्ग में कुछ अटक जाता है। यह सामान्यतः सर्दी, एलर्जी या धुएं के कारण होती है। कभी कभी खांसी को ठीक करने के लिए दवा की आवश्यकता होती है। घरेलू उपचार जैसे शहद और अदरक का उपयोग भी इसे कम करने में सहायक हो सकता है। बच्चों में खांसी होने पर माता पिता को चिंता होती है। अगर खांसी लंबे समय तक बनी रहे तो डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। स्वस्थ जीवन शैली अपनाना खांसी से बचने का एक तरीका हो सकता है। स्वास्थ्यवर्धक आहार खांसी की रोकथाम में मदद कर सकता है। हर्बल चाय और गहरी श्वास लेने की तकनीकें खांसी को कम करने में मदद कर सकती हैं।